डीबी किलर अभी लगा हुआ है, तो एग्जॉस्ट का साउंड मैं सुना देता हूँ आपको कैसा है। अच्छा अभी ऑफ ही है। सुन सकते हो कैसा साउंड है, दिल दहला देने वाला साउंड है ये। वो भी डीबी किलर में, अभी डीबी विदाउट किलर बाकी में है। अब दिलीप चलिए निकालने जा भैया रहा है। विदाउट डीबी किलर करना है अब। एंड देखो यहाँ पास ये लग रहा देखो है। निकलते हुए डीबी किलर दिखाया जाए। देखने में तो इजी है, खुलने पे भी इजी हो जाए। रेड रोस्टर एलन की लगेगा ना।